हे गाइस, मैं सीरियसली रेडी थी कि एक क्यूट आउटफिट के लिए, बट जो निकला उसने मुझे लिटरली शॉक थेरेपी में डाल दिया। ये है पार्ट 5 मेरे भाई के 40 आउटफिट्स हॉल का। और अब मैं कुछ एक्सपेक्ट नहीं करती हूँ। वेट, ये क्या है? ये तो मेंस वेयर है। ओह नो! मतलब भाई ने मेरे आउटफिट्स के बीच में अपने कपड़े ही डाल दिए। मुझे नहीं पता था कि इन पार्सल्स में ये सारी चीज़ें हैं। ये तो नेक्स्ट लेवल का प्रैंक हो गया मेरे साथ। और ये मुझे लगा कि ब्यूटीफुल सी कुर्ती है, चलो ओपन करते हैं। बट जब मैंने ओपन किया तो ये तो शर्ट थी, वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल शर्ट है। मतलब भाई ने इतने अच्छे कपड़े मंगाए अपने लिए। अगर आपको इस तरह के हॉल पसंद है तो प्लीज़ हिट दैट सब्सक्राइब बटन। ओके, बाय बाय।